स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज मैं आप लोगों को कुछ ये वर्कशीट दे रही हूँ जिसे आप लोग अपनी इंग्लिश की कॉपी में कंप्लीट करेंगे। मैंने आप लोग को साउंड ऑफ वावेल ई पढ़ाया है, उसी से कुछ वर्कशीट है। आप लोग को यहाँ फर्स्ट में सबसे पहले आप लोग अपनी इंग्लिश की कॉपी ओपन कीजिए और मैं जैसे जैसे बोलूँगी वैसे वैसे आप लोग लिखेंगे, उसमें राइट करेंगे। ये देखिए क्वेश्चन फर्स्ट, राइट 10 वर्ड्स विथ साउंड ऑफ वावेल ई। यानी कि साउंड ऑफ वावेल ई से आप लोगों को 10 वर्ड्स यहाँ राइट करने हैं। साउंड ऑफ वावेल ई में आप लोगों ने वर्ड्स पढ़ा था, 3 लेटर वर्ड्स थे। तो जैसे कि मैं 1-2 वर्ड्स यहाँ लिखकर आपको बता रही हूँ। यहाँ पे आप करेंगे D-E-N, ड एन, डेन, ड एन, डेन। P-E-N, प एंड पेन, प एंड पेन। इसी तरह से आप लोगों को यहाँ 10 वर्ड्स लिखने हैं खुद से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्रॉ अ लाइन टू मैच द वर्ड्स दैट रेम्स। रेम्स यानी कि मैंने आप लोगों को इससे पहले मैं बता चुकी हूँ कि ये यहाँ कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं जिसको आपको, जिनके रेमिंग वर्ड्स, जिनकी जो एंडिंग साउंड है वो एक जैसी मिलती है, उन्हें मैच करना है। जैसे यहाँ देखिए T-E-N, T-E-N, T-E-N 10, तो यहाँ D-E-N डेन। ये दोनों की ये एंडिंग साउंड एक जैसी मिल रही है, एक जैसी मैच कर रही है। ये दोनों रेमिंग वर्ड्स है, तो इसे मैच कर देंगे 10 को 10 से। यहाँ देखिए J-E-T जेट, तो J-E-T जेट, जेट को हम मैच करेंगे P-E-T पेट के साथ। यहाँ इनकी भी एंडिंग साउंड एक जैसी हो रही है, इनकी अंतिम ध्वनि जो है वो एक जैसी है। J-E-T जेट, P-E-T पेट, तो जेट को पेट से मैच करेंगे। यहाँ देखिए B-E-L-L बेल, B-E-L-L बेल को W-E-L-L वेल से मैच करेंगे, क्योंकि इन दोनों की एंडिंग साउंड एक जैसी हो रही है। इन दोनों की एंडिंग साउंड है, जो अंतिम ध्वनि है वो मैच कर रही है। नेक्स्ट वर्ड है R-E-D रेड। रेड को बेड के साथ मैच करेंगे, रेड को बेड के साथ, क्योंकि इनकी साउंड और इनकी साउंड मैच हो रही है। तो रेड बेड, R-E-D रेड, B-E-D बेड, रेड बेड। H-E-A-R हियर, फियर, हियर इनकी भी एंडिंग साउंड जो है वो मैच हो रही है, हियर फियर। ये दोनों रेमिंग वर्ड्स है, तो इन्हें मैच कर देना है। तो आप लोग इसे अपनी कॉपी में लिख करके और अच्छे कॉपी में लिखेंगे, सुंदर राइटिंग में अपनी कॉपी में लिखेंगे और कंप्लीट करेंगे अपनी कॉपी में। बाय।